गठित की देह तब से तुम्हें विश्वरूप कोटि सूर्य ग्रह तारा लीन बा से चक्षु गोलके भय लागे से छिड़ा हेले तुमरी सम्मुखे आश्चर्य से दृष्टि तब जगतर परम ईश्वर सबु गर्भ सबु अहंकार लभे जही चरम विलय घन ज्ञान उज्ज्वल आलोके शतमत शतपथ एक हुए से दृष्टि इंगिते सबु पथ सबु मत तुमर इंगितरे तुमर कृपा कटाक्षरे आज एकीभूत होता है कहले ये रथ यात्रार जो तीनोटी उपादान रही ना हे महाबाहु एबे सार्थक है कहले कौन हे महाबाहु तुम रथर पिंडी उपरे रथर सिंहासन उपरे आसीन हेलणी एबे जगत कल्याणर समय कहले किभली ना श्रीमत अंगोपसृष्टेन मरुताम सर्वदेहिनाम तुमर अंग स्पर्श करी जो सुख स्पर्श वायु प्रवाहित हेबना से वायु जगतर कोणानु कोण को प्रसरी जीव ईशावास्यम इदम सर्वम यत्किंचित जगत्याम जगत हे महाबाहु हे करुणा कृपा बार हे कृपा कटाक्ष हे नीलाचलाधीश हे महाबाहु हे जगतर धूरी को धारण करथिबा हे जगतर अपरमेय शक्ति को धारण करथिबा हे महाबाहु तुमर अंग को तुमर समस्त अंग को स्पर्श करी जो वायु प्रवाहित हेबना से वायु सारा विश्व रे समस्तंकर निश्वास रे प्रश्वास रे आहुरी स्फुरन खेल महाबाहु ये प्रथम उपादान द्वितीय हूँ तुमर कृपा कटाक्ष हे महाबाहु हे नीलाद्रि सिंह कि नीला लगाई आणिकी निस्तारिबाई पतित मानू विस्तारिचबेनी पाणिकी हे महाबाहु तुमर ये नेत्र जहाँ को वेद कहे ये नेत्र गोटे चंद्र आ गोटे सूर्य चंद्र सूर्य कहले आम मानकर जीवर चैतन्य हो अथवा अचैतन्य हो से समस्त कर्मर साक्षीभूत नौ जन साक्षी मान अटंती 9 जन साक्षी मान समस्त कार्यर निरीक्षण करि थांती तन्मध्य चंद्र आउ सूर्य रहिले हे महाबाहु जगतर प्रत्येक तत्व को पटापटुर उचिकृत प्रकट हाटक स्थिर जगत पटाह घटना स्फुटोत्कुट कटाक्ष पातक्रम तुमर कूट कटाक्ष पातक्रम द्वारा तुम्हें जगतर समस्त घटनावली को निरीक्षण करिथा हे महाबाहु एणु तुम्हें हूँ अंतस्तरसी भूतेषु प्रत्येक भूतर प्रत्येक जीवर अंतर रही अंतर्यामी भाव में संतरण करिथा महाबाहु कहले किभली ना हे महाबाहु अंतस्तरसी भूतेषु गुहायाम विश्वतो मुख तम यज्ञस्तम वसटकार आप ज्योतिरसोमृतम हे जीवनाधार मूर्ति तुम्हें प्रत्येकटी जीवर प्रत्येकटी मानवर प्रत्येकटी भक्तर तुम्हें आधार हेच एणु अव्यक्त व्यक्त रूपाय तुम्हें अव्यक्त रु व्यक्त हेल एवं सविकल्प रु निर्विकल्प हेतिल हे महाबाहु तुमर ये यात्रा आज मंत्र मानक मध्य विमुग्ध करि देइछि किभली गुप्तपाद कराम्भोज हेतिल आज किभली भाव रे स्थितपाद कराम्भोज हेइगल कहले किभली तुमर नेत्र ना लाज ब्याज ओज गांधीर्य भंगिमा प्रच्छन्न प्रसन्न छन घूर्णन श्रीमुदु मादक लालस अलस प्रीति लोक लीलास्थान से नेत्र सुधा अनुराग बला पात्र से नेत्र जो नेत्रु सदा सर्वदा सुधार अमृतर मधुमयता प्रवाहित होता है मधुमान मधुबातारितायते मधुक्षरंति सिंधव माध्वीर्ण संतौषधि हे महाबाहु ए बसंत ऋतु नुह ए बसंतर प्लावन नुह किंतु तुमर उपस्थिति ए सारा जगत को सुख वायुस्पर्श देउची आ बसंतर मृदु मल्हार रे आह्लादित करुची सारा जगत को ए मंद मंदाकिनीर बारी धारा आदि सारा जगत संतप्त प्राण रे आज प्राण प्राचुर्य लावण्य एवं भावर प्राचुर्य खेलुची महाबाहु एणु हे महाबाहु तुमर ये नेत्रद्वय विच्छुरित होता आनंदर अकुपार द्वारा अशांत और संतर्पितर जन्म जन्मांतर दुख दावान को तुम्हें ध्वंस करुच महाबाहु समस्त क्षुद्रता और समस्त संकीर्णता को तुम्हें अवदमित करुच महाबाहु तुमर पटांतर नहीं कहले कौन किभली तुमर लीला किभली तुमर लीला खेला कहले किभली ना तुमर कृपा कटाक्ष तृतीय रे होची कौन जेतेबेले तुमर रथ गतिशील हेब भक्त मानकर समस्त भावना को तुम्हें अंगीकार करिब ना ए रथरु उत्थित रेणु राशि ए तीनोटी मुख्य उपादान प्रभुंकर स्पर्शजनित वायु कृपा कटाक्ष आउ प्रभुंकर रथरु उत्थित रेणु राशि तेणु हे महाबाहु तुम रथयात्रा छल केते कथा केते वार्ता
केते केते विभूति मानकु ए जगतर प्रत्येक कोणानुकोण भक्त मानकु विशेष करी कनक न्यूज द्वारा देखुवा समस्त भक्त मानकु किभଳି तुमे प्रदान करूछ हे महाबाहु तुमे नियति मोर पट्टांतर नाही तुमर गुणावलीर कहले किमिति तुमर पट्टांतर नाही यदि सारा जगतर पानी को सारा नद नदी मानकर पानी को काली कर दिया जाए एवं सारा प्रकृतिर समस्त वृक्ष को लेखनी कर दिया जाए ना तथापि निजे शारदा जगदम्बा यदि लेखयित्री हुवंती बा लेखिका हुवंती तुमर गोटिए गोटिए वर्णर गोटिए गोटिए रीतिर बा गोटिए गोटिए गुणर बिंदुटिए मध्य लेखि पारिबे नाही कहले असति गिरि समं स्यात् कज्जलं सिंधु पात्रे सुर तरुबरु शाखा लेखनी पत्र मुर्वी लिखति जदि गृहीत्वा शारदा सार्वकालम तदपि तब गुणानाम ईशपारम न जाति तथापि तब गुणानाम ईशपारम न जाति हे महाप्रभु हे कोटि सूर्य समतेज हे कंदर्प दर्प मर्दनकारी तुम्हें तुमर गुणावली को देखिले हरंकु मोहिनी रूपे भुलाइछ ब्रह्मांकु बक्सा हरणे तुमर गुणावली कथा ये सुना सिधा गर्भ चुना करी अछ गोमाता धरी धारणे तु ही परा से ही हटिया नागर वृंदावने गाई रखा कदम्ब वनरे विहार करिबु संगे घेन गोपसखा संगे घेनी गोपसखा हे महाबाहु हे रसराज रसिकेन्द्र मौली जो रास को भिआइबा पाई जो रासर सृष्टि उद्देश्य रे तुम्हें रास पूर्णिमा रास वेदी को विजय कर महाबाहु कौन तुम सार्थक हो गला सेपटे महाप्रभु गईठाला गंठी खोली नहीं विरह विधौता माँ लक्ष्मी बसी महाप्रभु का मुखमंडल देखूँ आदि से मुखरे सुख नहीं आदि से मुखरे से आनंद नहीं आदि से मुखरे से जो गोटे थिला विभोर कथा सी ना कारण माँ स्थान को जन्म स्थान को छाड़ी दिबार मोह तुटिनी किंतु कर्म स्थान को जीवाई पड़ो ये बाहुड़ी बाहुड़ जीवन चरम सत्य आपण मैंने जानती महाप्रभु जो वेदांत दर्शन कथा कहते ना वेदांत दर्शन कौन कहे जीवन में आसे आसु बा न आसु जदि आसीचे बाहुड़वा हूँ निराट सत्य ध्रुव सत्य ध्रुवम जन्म मृतस्य तेणु से चरम सत्य को प्रतिपादन करी महाप्रभु एवं बाहुड़ुंट बाहुड़बार सत्यता को प्रतिपादन करी निजर कर्ममयता को प्रतिपादन करी हे महाबाहु तुमर यही कालंदी जले तुमर नेत्र शोभा वर्णना आम कौन बा करवा तुमर कालंदी जले प्रफुल्ल पुंडरीक परी दिशे बेनी जो डोला त्रिभुवन जन दुख विमोचन भव जलधिकी भेलारे मन अवतरे कर ध्यान रे धन्य तुमर यात्रा धन्य तुमर सेवा हे महाप्रभु तुम्हें सर्वा सदा सर्वदा भक्तलोक प्रसन्नात्मा भक्त मंदार विग्रह भक्तंक पाई तुमर जीवन भक्तक पाई तुमर ध्यान भक्तक पाई तुमर मन महाबाहु आदि से भक्त विमोहन नीलारे सारा जगत को सारा विश्व को एभली बांधिच एभली आंटिच आदि सारा जगत विस्मय विचित्रंते रूपम पुनरपि विचित्रश्च महिमा विचित्रस्ते दारुद्भव नवतनोद्धारण विधि विचित्रं तद्पत्ते दिवस रजनी जापन महो जगन्नाथो नाथो मम हृदय नाथो विजयताम ये डोला मध्य थिबा ही शुभ्र रश्मि एवं डोला मध्य थिबा जगतर प्रत्येकटी कृष्ण वर्ण आदि सते जेभली जगतर समस्त सौंदर्य को लीन करुची विलीन करुची सेपटे तालध्वज रथर जो श्रद्धा और विश्वास रूपक जोड़िए सुख कहले कौन पे तालध्वज रथ ये तलस्तत्वात् असौ तालः सदा तेनांकित प्रभु गोटे दर्पणटी को शुभ्र दर्पणटी को महाप्रभु निज भगवान अनंत निजर बेक तले रखिछंती सेही दर्पण द्वारा सारा विश्व को देखुछंती एवं आर्तानाम सकलार्ति नाशकरम श्री साग्रजम श्रीजुतम भगवान बलभद्र रेवती रमण सदा सर्वदा ये कादंबरी बनर मत्त गज ये कादंबरी पान करी हाला पान फलेन नेत्र जुगलं कांचीर रागान्वितम पान उषानित लांगलं समुसलम जेतु रूपम संगरे आर्तानाम सकलार्ति नाशकरम श्री साग्रजम श्रीजुतम वंदे श्री बलभद्र देवमतुलाम श्वेतांग रूपम भजे संवर्धक हल को धरी सौनंद मुसल को धरी सारा विश्व को हलेन सर्वान अर्थात हल द्वारा समस्त व्याधि समस्त दुख क्लेश को दूर करने सदा जाग्रत महाप्रभुंकर अद्भुत पदपंकज अद्भुत विस्फारित नेत्र ए नेत्र रे भरी रही समस्त सौंदर्य समस्त ऐश्वर्य और समस्त औदार्य महाप्रभु जो लीला को प्रख्यापित करें एवं 7 दिन धरी गुंडीचा मंदिर रे ना एवं भय संकुल से नेत्र
ए नेत्र वेद वंदित ए नेत्र को कहले कौन ना तच्चक्षुर्देव हितम पुरस्तात् शुक्रमुचरत महाबाहु निजर अप्रमित तेजरे कोटि कंदर्पर तेज को पराहत करी निजर विस्फारित नेत्र द्वारा अप्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष भाव में रही समस्त भक्त मान अवलोकन करी गुप्त पाद कराम्भोज अवस्थारू साकार स्थित पाद कराम्भोज ही आकाशर अनंत नीलिमार सौंदर्य को निजर नीलिमा द्वारा पराभूत करी एबे नंदी घोष रथ को आनंद घोष रथ रूपांतरित करी सारा विश्वर चरब विस्मय कदा भुंक्ते सेते विहरति कदा तत्पर तले कदा दोलासीनो हरति च कदा भीष्मक सुताम तुमर स्नान तुमर लीला पटिपा परिपाटी तुमर आगमन तुमर चलन तुमर भोजन ग्रहण सदा विस्मय सर्वथा विस्मय तेणु हे महाबाहु हो हे कोटि कंदर्प मर्दनकारी महाबाहु हे प्रपन्न पारिजात तुम्हें विस्मय हेच सारा जगत रे तेणु बंदुची भक्त नंदुची भक्त आदि सर्वस्व समर्पित होची हे महाबाहु तदीयम वस्तु गोविंद तुभ्यमेव समर्पयेत लिखिले आमर नीलाद्रि शतकरे कवि सम्राट भंज कहले स्थन सुंदर ठार ठकार नयनर ठकेता न पारंती जानी तुमर नेत्र द्वारा कहले किभଳି तुमर नेत्र ये हेची ठणा को आश्राकारी था बेल आदरी ठियारे देल नेत्र ठारी हे महाबाहु जगत ठप होती जगत आज निजर आत्मविस्मृति को अनुभव करुच्ची जगतर स्थिति किसी ना तुम्हें ही जगतर जातक तुम्हें ही सारा विश्व ब्रह्मांडर नायक महाबाहु ये जातिर तुम्हें ही परिचय ये जाति रे तुम्हें ही तुम्हें ही आम साहित्य और संस्कृतिर तुम्हें ही सार्थकता ये जातिर साहित्य मध्य तुम्हें जातिर पूजा पार्वण भी तुम्हें ये जातिर विवाह व्रतादि तुम्हें ही अग्रपूज्य महाबाहु आज भक्त मानकर ये रुंडीभूत गोटे कदम्बायित परिस्थिति को सृष्टि करुच्ची ये गोटे समुद्रर भ्रम सृष्टि करुच्ची सारा विश्व ब्रह्मांड रे अर्थात गोटे समुद्र सेपटे रहिला नीलांबुज नीलोत्पन्न समुद्रटी आउ एपटे महाप्रभु चक्षुरु निर्गत होची हे कृपा पारावार जहाँ को लिखिले शंकराचार्य कृपा पारावार सजल जलज श्रेणी रुचिरो रमावाणी राम स्फुरत मलपक् क्षण मुखी जो नेत्र को देखी दिने चैतन्य हृदय मध्य से वैराग्य जात होता लोड़ा नहीं मोर ये जागतिक भौतिक द्रव्य लोड़ा नहीं न धनं न सुंदरी बा जगदीश काम ये मम जन्मनि जन्मनीश्वरे भवतात भक्ति अहेतुकी काम ये लोड़ा नहीं मोर जागतिक संभार लोड़ा नहीं मोर जागतिक सुख स्वाच्छंद्य लोड़ा तो लोड़ा कौन ना भक्ति टिकिए जो भक्ति सदा वंदे तुमको जो भक्ति आदि विभोर करती सारा जगत को हे महाबाहु तुमर पटांतर नहीं तेणु कहगला तुम्हें ही होच आम घरर मुरबी महाबाहु हे बलभद्रे हे रेवती रमण हे हलायुध हे भद्र लांगली तुम्हें ही आम घरर से मुरबी तुम्हें ही आम जातिर जातक आ तुम्हें ही होच आम समृद्धि रही नायक तुमको छाड़देला आम जीवन व्यर्थ तुमको छाड़देला आम साधना मध्य असार्थक तेणु हे महाबाहु तुम्हें आम घरर प्रत्येक उत्सवर अतिथि महाबाहु आ तुम्हें ही आम घरर नूतन संतानर हसरे हस देथा ओठरे हस देथा महाबाहु आम घरर पूजा तर्पण वैश्वदेव भोक्ता ही हे महाबाहु तुम्हें आम अगणार तुलसी मूलरे ही तुमर अवस्थिति आम घरर हसरे आम घरर कांदरे प्रत्येकटी दुखरे प्रत्येकटी सुखरे हे महाबाहु ये जाति ये परिवार ये व्यक्ति सदा सर्वदा जगन्नाथ कैंद्रिक है समाज तेणु सारा विश्व ब्रह्मांड तुम्हें आश्चर्य ही मध्य हे महाबाहु प्रति विस्मयता को प्रति विद्रोह को प्रति आशा आकांक्षा को प्रति अभिलाषा को तुम्हें तुमर पदपाथोजरे वंदित कर महाबाहु तुमको देखीदेला भक्त मनरे सब अभिलाषा परिपूर्ण होता है एभली कि तुम रखी तुम तुम नेत्र द्वारा तेणु आज महाबाहु तुमको देखीदेला तुमर जो अपूर्व सुंदर नेत्र को देखीदेला आज भाव उच्छ्वास भावावेगरे आज लेखक माने भावुक माने उपासक माने धर्माक्त करुछंती एवं निजको मध्य समर्पित होउछंती